फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल ऐशा हेल्थ विद ब्यूटी। आज आपको मैं ऐसी रेमेडी बताऊंगी जो स्पेशली बच्चों के लिए है। छोटे बच्चों को जब खांसी हो जाती है, माएँ परेशान हो जाती हैं और डॉक्टर के पास रह जाती हैं। डॉक्टर बच्चों को एंटीबायोटिक दे देते हैं जो कि बच्चों के लिए नुकसान होती है और बच्चों का फूल सा जिस्म सूख के कांटा हो जाता है। आज मैं आपको बहुत ज़बरदस्त और आसान सा नुस्खा बताऊंगी जो आपके बच्चे की खांसी नज़ला ज़ुकाम को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करेगा और इसका कोई नुकसान भी नहीं होगा। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आप पहले से मेरे सब्सक्राइबर हैं तो दिल से आपका शुक्रिया। एक पैन लें, उसमें 1 कप पानी ऐड करें। जब पानी को ऐसे उबाल आने लगे तो इसमें 2 चुटकियाँ ग्रीन टी की ऐड कर दें। दो दालचीनी की डंडियाँ और तकरीबन 5 मिनट के लिए इसको हल्की आंच पे पकने दें। और जब ये कहवा पक जाए तो इसको निकाल लें कप। इसको कप में निकाल दिया। अब इसमें मैं ½ टी स्पून शहद ऐड करूँगी। इस बात का ध्यान रखें कि ये कहवा 8 माह के बच्चों के लिए है। अगर छोटा बच्चा है तो फीडर में डाल के दे दें। क्वांटिटी का ध्यान रखें। 8 माह के बच्चे के लिए 2 चम्मच सुबह और 2 चम्मच शाम। और अगर बच्चा 1 साल का है तो इसको आप 3 चम्मच सुबह और 3 चम्मच शाम दिन में 2 बार इसे पिलाएं तो इंशाल्लाह दवाइयों को आप भूल जाएंगे। आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करें और इस्तेमाल करने के बाद मुझे अपनी राय से आगाह करें। ओके, शुक्रिया।